Let me start off by telling you guys what an honor it is for me to be here to host this event and support so that they can focus on creating what is best within them, the art. You on stage, the curator of Soul Tunes, the reason that we all gathered here. Riti, how amazing are you looking? Let me start off with that. Hello. Hello everybody, thank you so much for coming here and joining us in this endeavor of mine, and this is kind of a dream come true for me, because this is a little dream that I saw a while ago and now it is getting accomplished and we're reaching. मैं हिंदी में बात करूँ कि इंग्लिश में समझ नहीं आ रहा है कंफर्टेबल लगे यस तो आई एम वेरी हैप्पी एंड मैं कहना चाहूंगी कि मैं थोड़ी सी स्पीचलेस हो रही हूँ बट थैंक यू सो मच मेरे सारे वेल विशर्स फ्रेंड्स फैमिली एंड इंडस्ट्री पीपल एंड ऑल माई कोलेबोरेटर्स जिन्होंने इस म्यूजिक लेवल में मेरे साथ म्यूजिक किया है गाने गाए हैं वो सब हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं मुझे बहुत खुशी मिल रही है इस बात की एंड I'm aware that you came up with this idea around COVID times when we were all sitting yes. at homes and being completely non-productive. You were churning out, you were writing song after song, and today we are finally here to launch two of these very special songs. So what do you have to say about that? And also one very important thing that I have observed, you don't just call this a music label, but you also call it an artist space. That's true. That's one thing that I've never heard before. So can you please tell me what exactly is the idea behind that? So during COVID, मैं सभी घर पे बैठे थे और to be really frank सभी बैठे थे but and unfortunate incidents जिनके साथ हुए I am also with them but then there were people who were sitting at home and you know had nothing really to do and उस time पे I think एक artist का brain suddenly starts functioning a lot more. I can see you, Prajakta, from here, and I'm like, she's also a super creative person. And COVID, mein, we were all, we had all become like a community. We were doing live sessions together, or hum sab ikatte milke. And wo ek bahut hi achhi artistic space thi. And us time pe mujhe inspiration aayi, aur mujhe pata hai ki ek apne room ke kone mein mere piano ke saath, I started just playing the piano, aur words apne aap. अंदर से आते गए धुनें अपने आप अंदर से आती गई एंड समहाउ बहुत सारे गाने क्रिएट हो गए और उस समय मैंने अपने कुछ इंडस्ट्री फ्रेंड्स को कनेक्ट किया एंड जैसा कि मैंने कहा सभी वेले थे तो उन्होंने मुझे काफ़ी क्रिएटिवली कोलैबोरेट किया मेरे साथ और हमने बहुत सारे गाने बनाए एंड मुझे ऐसा लगा उस समय पर कि मैंने गाने बना दिए बट देन हाउ डू आई प्रेजेंट दिस टू द ऑडियंस एंड आजकल एवरीथिंग इज़ डिजिटल बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स हैं जिसकी वजह से मुझे लगा कि वाई नॉट find out what is the business of music and bahut sare mere friends and artists ki tarah I was also completely unaware ki ye business of music kya hota hai mera kaam hai gaane banana gaane gaana but business kaise samjhe us samay maine kuch phone lagaye kuch logo se connect kiya kuch naye connections banaye and ek core team prepared ki jiski wajah se today we have Soul Tunes in front of you and sirf jaise people say the charity begins at home so this is a platform for all the artists jinko business of music samajh nahi aata hai lekin unko art samajh aati hai to un logon ke liye ye ek open platform hai to come let's collaborate together main music sunna chahti hu unse hamari puri team music sunegi unhe explain karegi what the business of music is and hum kaise collaborate kar sakte hain sath mein and mujhe aisa lagta hai ki mere paas aisa koi platform mujhe nahi mila तो मैंने एक प्लेटफॉर्म ऐसा क्रिएट किया है जिसमें हम आर्टिस्ट से उनकी सिर्फ आर्ट लेंगे बट वी विल गिव देम कंप्लीट टेक्निकल बैक एंड सपोर्ट एंड लाइक दे से द चैरिटी बिगिंस एट होम एंड लव बिगिंस विद सेल्फ तो सेल्फ लव करते हुए टुडे आई एम गोइंग टू लॉन्च द पोस्टर ऑफ माय ओन सॉन्ग्स एंड देन इवेंचुअली ऑब्वियसली मेरे दोस्तों के गाने एंड फिर वील ओपन टू द वर्ल्ड ऑफ म्यूजिक एज वेल Hard for this. Thank All you. She needs is your support and encouragement. A huge round of applause again, ladies and gentlemen. All right. Before we proceed towards the rest of the evening, I would like to thank our sponsors for the night, Acharya Parag Avasthi and Zigrana Perfumes and Attar. Two of our songs, gaane March mein release hone wale hain, jaise Parag has already mentioned.
बट हम आज पोस्टर रिवील कर रहे हैं एंड ये अनाउंसमेंट कर रहे हैं म्यूजिक फ्रेटर्निटी को कि वी आर हियर, वी आर अ प्लेटफॉर्म एंड वी आर हियर फॉर यू, वी आर हियर फॉर आर्ट एंड वी आर हाउ आर यू वेलकम थैंक यू सो मच सो Please tell us about your association with Riti. How are you feeling? Let me start off by telling you that. Not that you need to know that from me, but still, never hurts to pay a compliment. Thank you. You're very kind. Thank you. Thank you so much for being here with us. Nice. Very well. Thank you. And I would really love to know, you know, what are your thoughts being here? What tell us about what you're looking forward to this this evening and how do you know the woman of the hour that we have here. Music is something that just that is for the soul. Music is one thing that that just takes you and transports you to a place 10 years back, 20 years back, to whatever time and space. It's just which is why Soul Tunes, I am very very proud and I feel honored to be unveiling the song today. And you know, you've giving platform to the young music artists to come around and sing their soul out. So thank you so much for having me here. Well, thank you so much for being here, and it's an absolute pleasure to have you here. Another very important person. Now it's time to unveil the song, but I would also request Acharya Parag Awasthi to kindly join us while we unveil the song. Good evening, sir. Welcome. Should we I'm very grateful that I'm here for this great old tunes that they do really good. I'm so grateful that today being here at the event makes me so honored, and I wish Soul Tunes very best of luck that they do amazing in coming future. I'm so happy. Thank you. I think मैं धृति को all the very best कहना चाहती हूँ. I think it's been a man's world so far, and this woman, enterprising woman, is now trying to break that mold, and I think that's really really heartening, and I wish her all the best. Thank you. And यहाँ से बस बुलंदियाँ छूनी है. That's oh my God, I love that dialogue. Yeah, that's it. बुलंदियाँ छूनी है. Thank you so much. And you yourself are such a powerhouse, and I love all your Instagram reels. You're so empowering physically, mentally, and also with all that you're achieving, and you're an inspiration for me, and thank you for being here on such an important day. It's my pleasure and my honor to be here and do this with you. Thank you. And I really really from the bottom of my heart wish you all the very best, and go make your mark. I think it is empowering to see women come up. I'm the three shows that I'm doing right now, I mean, nothing. I love men. I love all you guys. But it's so nice to see women producers, women directors, women. I don't know. I just feel like we're really good at our job. So yes, very much. I think I'm just so glad that we're all doing this together, and I'm glad that we have incredible men supporting our decisions as well. Because I don't think one is good without the other. Yes. It's only when it comes together that magic is formed. And, yes. Yeah, so let's create magic. Yes, absolutely. To magic. मैं एक्चुअली बहुत फ्रेंकली बताऊँ तो मैं थोड़ी सी स्पीचलेस हूँ, बिकॉज सोल ट्यून्स एक ऐसा सपना है जो मैंने 2 साल पहले देखा था, एंड उस पर काम करते हुए म्यूजिक बनाते हुए ये जो लंबी जर्नी हमने काटी है, उसके बाद आज का दिन जो मैं देख रही हूँ, इट इज़ मेकिंग मी फील excitedly nervous. मैं नर्वस नहीं हूँ, बट आई एम वेरी एक्साइटेडली नर्वस
to see how the people accept us, and with support of power women like herself, मुझे लगता है कि ये journey बहुत ही amazing होने वाली है। आपने कुछ memories share की हैं COVID को लेके, अभी हम जी बहुत सारी चीजें आपने कहा था, क्या कुछ memory हैं और कुछ share करना चाहेंगे जो आपने COVID के लिए कहा और कुछ और? Do you have, I think she's the yoga queen for me. तो मुझे लगता है कि इनके videos देख के मुझे बहुत inspiration मिली थी योगा करने की. I'm so glad you said that because you know what, मुझे 15-17 साल से मैं योगा कर रही हूँ, 8-9 साल से सिखा रही हूँ, पर मुझे ना YouTube पे वीडियो डालते कैसे ये पता नहीं था. तो आई यूज़्ड टू थिंकिंग अगेन, दो साल मैं सोच रही थी वीडियो डालेंगे कैसे YouTube के, लोगों तक पहुँचेगा कैसे. तो मैं शूट कर रही थी जनवरी में 2020 और दिस यंग बॉय ऑन माय सेट सेड, अरे इट्स वेरी इजी, आई विल टीच यू. और मुझे सेट पे उसने सिखा दिया एंड आई सेड इतना इजी होता है, मैं शूट करो और दैट्स इट, अपलोड इट, या दिस इज इट. आई सेड ओह, और उसके बाद आई थिंक मार्च वाज द लॉकडाउन एंड आई सेड ओके दिस इज द टाइम दैट आई वांट टू स्टार्ट माय योगा चैनल एंड आई स्टार्टेड. और वो इसीलिए था कि सब घर बैठे हैं, जिम नहीं जा सकते, वॉक पे नहीं जा सकते, तो योगा करने के लिए कुछ भी नहीं चाहिए होता है, 1-6 foot का मैट या टॉवल या जो भी आप डाल लो और अपना योर ओन सेल्फ, दैट्स ऑल यू नीड. एंड दैट्स हाउ द यूट्यूब चैनल केम अबाउट एंड दैट्स हाउ अभी उसके देयर अबाउट 60+ बिगिनर इंटरमीडिएट प्रैक्टिसेस ऑन इट. And I think मुझे इतनी दुआएं मिली है, it didn't start off as anything, it just started because I wanted to give to the society what yoga has given to me, just to show what it can do to your life. But the amount of people that have come and said ki, oh my god, I follow your yoga videos on Instagram, on YouTube, and humne aapke sath practice ki hai na, it just makes my heart I mean I just melt, it's so nice. Uski dua hai. मेरी तरफ से इनको देने दीजिए, आज इनका दिन है. नहीं नहीं, आई नो, थैंक यू सो मच विद्या, आप हमें सपोर्ट करने आई हैं. जैसे विद्या ने अपनी योगा की जर्नी के बारे में बताया, मुझे लगता है कि म्यूज़िक भी बहुत हीलिंग है, म्यूज़िक भी रूह से जुड़ता है, इसलिए आई थिंक द ब्यूटिफुल नेम दैट केम टू मी वाया ब्यूटिफुल एंजल सोल ट्यून्स. एंड मुझे लगता है कि इससे मैम जो है योगा के थ्रू लोगों से जुड़ रही हैं और मैं म्यूजिक के थ्रू जुड़ूंगी. मुझे म्यूजिक आल्सो इज द सेम थिंग, इट इज लाइक आई सेड, इट्स अ सोल कनेक्ट लाइक यू सेड, व्हिच इज व्हाई आई विश सोल ट्यून्स ऑल द वेरी बेस्ट. थैंक यू, थैंक यू. स्टूडेंट है वो, स्टूडेंट से अभी म्यूजिक लेबल की ओनर बन चुकी है, क्या कहना चाहेंगे सर? रियली प्राउड ऑफ यू. मैं ये सवाल पूछ रही हूं सर से. I'm really proud of, मैं बहुत खुश हूँ कि तुम्हारी जो मैंने जर्नी देखी है. आई थिंक इट्स ऑलमोस्ट 10 years when I was, you were my student. And from then till now, you have never stopped. Lot of people in the industry give up, but that's such a proud moment for me also, that you have never given up on your dreams and you're still working on it. चाहे आपको किसी ने काम दिया नहीं किया, यू क्रिएटेड योर ओन वर्क विच इज सच पावर फॉर लॉट ऑफ पीपल हु कम टू दिस इंडस्ट्री एंड दे डोंट गेट अ अपॉर्चुनिटी एंड दे थिंक इट्स अ पीस ऑफ केक. राइट, इट टेक्स लॉट ऑफ एफर्ट एंड लॉट ऑफ हार्ड वर्क एंड ओनली फ्यू पीपल लाइक यू कैन अचीव बिकॉज दे आर सो परसिस्टेंट ऑन वॉट दे वॉन्ट टू बी एंड दे डोंट लीव देयर ड्रीम्स फॉर एनीथिंग. सो congratulations. Thank you. And I'm proud thank of you. Thank you so much. Yeah. Thank you. Yeah. Thank you. किसके बारे में? म्यूजिक के बारे में? म्यूजिक मैंने सुना नहीं है तो मैं कुछ कह नहीं सकता, पर अच्छा अदरवाइज जनरल इंडिया में तो म्यूजिक तो मतलब आपको पता है सोल है, राइट? कि पीपल आर लिसनिंग टू म्यूजिक, सोल ट्यून्स है, पीपल आर लिसनिंग टू म्यूजिक ऑल द टाइम. दैट्स हमारी फिल्मों से पहले हमारा म्यूजिक बिक जाता है, कई बार तो फिल्मों का पूरा पैसा निकल जाता है म्यूजिक से. सो म्यूजिक इज अ पार्ट ऑफ आवर एग्जिस्टेंस इन इंडिया, एक्चुअली ऑल अराउंड द वर्ल्ड, बट इंडिया पीपल लव म्यूजिक एंड
I feel creating these kind of things and this kind of music is new people coming up, new things are happening. Maybe she's going to sing in some film one day, and I'm looking forward to that. And that will be great opportunity for you. And yeah, so music is always a backbone for our films. Hamari industry mein toh everything, it's a musical film, musical industry in a way. Hum musical films banate hain, hum dance banate hain, hum realistic bolte hain, par music dal ke usko stylish toh kar hi dete hain. Right. So music is a great thing. Everything. ओ मेरे बहुत सारे प्रोजेक्ट आ रहे हैं मैं तो बताइए सर उनको वो वेट कर रहे हैं सो अभी मेरा एक प्रोजेक्ट रिलीज हुआ है वाद जो नेटफ्लिक्स पे है और अदरवाइज बम्बई मेरी जान एक प्रोजेक्ट आने वाला है जो अमेजोन के लिए एक सीरीज़ है एक मैंने फिल्म करी है जिसका नाम अभी तक सुजॉय की फिल्म है एंड देन एक और फिल्म है एक और वेब सीरीज़ है दोनाली जो आने वाली है सो और भी बहुत सारे प्रोजेक्ट्स हैं जो इस साल मेरे ख्याल से छः प्रोजेक्ट रिलीज़ होने हैं जो पुराने लॉकडाउन से अटके हुए थे तो अब वो रिलीज़ हो रहे हैं दे आर वेरी बिग प्रोजेक्ट एंड आई एम रियली लुकिंग फॉरवर्ड टू कि हाउ ऑडियंस इज गोइंग टू रिएक्ट I've done something new in those projects. But मुझे एक बात बोलनी है कि I am also very proud of Sir's journey क्योंकि इतनी beautiful इनकी journey रही है and आज मैं जब इनको हर film और हर web series में देखती हूँ तो मुझे इतनी ज़्यादा खुशी होती है। नहीं नहीं हर एक में नहीं यार क्या बात है? नहीं मतलब हर में नहीं but अभी 6 फिल्में release होने वाली हैं अगर in the next few months तो मतलब हर फिल्म ही हो गया आई मीन तो आई एम रियली प्राउड ऑफ हिम सर थैंक यू वेरी मच एंड थैंक यू फॉर कमिंग हियर एक यूथ के लिए नई जनरेशन के लिए अपने टैलेंट को दिखाने के लिए इट्स अ वेरी गुड प्लेटफॉर्म एंड आई विश ऑल द ब्लेस टू दिस टीम मैम एंड हम उन्हीं के लिए आए हैं सो आई विश आर वेरी ऑल द बेस्ट फॉर हिज फ्यूचर एंड लुकिंग फॉरवर्ड फॉर लॉट ऑफ थिंग्स सर काफ़ी बहुत कुछ चल रहा है एंड आपको तो पता है अभी अपना गाना वर्ल्ड वाइड ट्रेंडिंग नंबर 5 पे चल रहा है बोल कफारा जो आया था नया कक्कड़ के साथ दिल गलती कर बैठा तू बोल कफारा क्या होगा बोल कफारा कफारा बोल कफारा एंड अभी काफ़ी अच्छे अच्छे नए नए प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं इनफैक्ट अभी होली में अपना एक नया गाना आ रहा है तो मैं ओपन अप इतनी फ्रेंडली नहीं कर पाऊँगा सो आई एम ऑल्सो वेटिंग फॉर सेम थिंग सो लेट्स सी फिंगर इज क्रॉस होप फॉर द बेस्ट एंड यही बोलूँगा कि जो हम सब कर रहे हैं सोल ट्यून को लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें जो हम सबको आप अपना प्यार देते हैं वो इस पर भी बरसाएं और क्या और इसी तरह हम आपसे मिलते हैं सी यू सून गाइस थैंक यू आस्किंग क्वेश्चंस या हाय श्रद्धा मैम घर पे है इनकी बहन वेल सोल ट्यून्स जैसा नाम है तो हम जो सीखे हुए आर्टिस्ट होते हैं वो सोल ट्यून सुन के ही आ जाते हैं ऐसी जगह पे क्योंकि इतना खूबसूरत नाम दीप्ति ने रखा है तो जब उन्होंने बताया मुझे कि म्यूज़िक के लिए इतना कमाल का इनिशिएटिव लिया है मैम ने मेरी पहले वैसे तो बहुत चहेती मेरी सहेली है और उसके अलावा बहुत ही अच्छी बेहतरीन कलाकार है और हम लोग बहनों की तरह ही हैं एक तरीके से कह सकते हैं वी आर इनसेपरेबल साइनीज ट्विंस एंड आई एम वेरी हैप्पी फॉर हर आई एम वेरी एक्साइटेड कि उन्होंने इतना बड़ा म्यूजिक के लिए कदम उठाया है और आई एम श्योर नोइंग हर शी विल डू अ ग्रेट जॉब थैंक यू इनके सारे गाने इन्होंने मुझे सुनाए हैं आई हैव बीन वन ऑफ द फ्यू जो अब तक रिलीज नहीं हुए हैं फर्स्ट वंस ऑलरेडी हियर देम और आप सब बहुत अच्छे गाने सुनने वाले हैं और हम भी कुछ बहुत अच्छे गाने इससे रिलीज करेंगे साथ में श्वेता भी हमारे साथ जुड़ रही हैं सोल ट्यून्स में बहुत जल्दी आप उनके गाने भी सुनेंगे सो म्यूजिक इंडिपेंडेंट म्यूजिक के लिए ये बहुत ज़रूरी भी है ये कदम मेरे हिसाब से आने वाली जो अगले 10 साल के लिए मैं कहूँगी म्यूजिक ठीक है ना इतना लाउड हमारे ही गाने चला देते तो अच्छा होता म्यूजिक थोड़ा सा सॉफ्ट है और 10 सालों में
सोल ट्यून्स अपनी एक जगह बनाए, आप सबका प्यार मिले तो बहुत बढ़िया हो जाएगा. थैंक यू, थैंक यू. नए प्रोजेक्ट्स हमारी जो इंडस्ट्री है वो ऐसी कमाल की है कि दो किस्म के सिंगर्स होते हैं, एक जो सिर्फ बॉलीवुड में गाते हैं और एक जो सिर्फ नॉन बॉलीवुड सिंगर्स होते हैं, वो अपनी जगह वहाँ भी बनाते हैं. तो और अभी तीसरा जो मीडियम आ गया वो डिजिटल मीडियम है. तो तीन किस्म के सिंगर आप सुनते हैं और तीनों हमारी ऑडियंस बहुत मस्त कमाल की कंफ्यूज हो जाती है कि ये बहुत अच्छा गाता है, ये कौन है. और उसने एक भी गाना नहीं गाया होता फिल्म में, लेकिन लोगों को पसंद आता है. और ये मैंने क्योंकि बॉलीवुड म्यूजिक में इतना काम किया हुआ है तो ये जो एक नया सिनारियो है उसमें कदम रख के बहुत अच्छा हुआ. थैंक यू. सो मैं ही शुरू करूँ? हाँ, राम कुछ पूछ सकते हैं जी. मैं धृति को बहुत सालों से जानती हूँ, हम दोनों साथ में रियलिटी शो में पार्टिसिपेट किया था और हमारी माएँ वेट करती थी हमारे लौट के आने का कंपटीशन से कि सिलेक्शन हुआ है नहीं हुआ है, आगे बढ़े नहीं बढ़े. सो तब से ही हमारा जर्नी साथ में स्टार्ट हुआ है. नाम ले सकते हैं रियलिटी टीवी शो का? ले सकते हैं, इंडियन आइडल. ओके, इंडियन आइडल में हम लोगों ने पार्टिसिपेट किया था, तब हम सिर्फ मात्र 16 बरस की लड़कियां थी. बाली उम्र थी हमारी, इसलिए हमारी मम्मियाँ हमारे साथ थी एंड वो हमारा वेट करती थी. हम लोग जाके ऑडिशन देते थे और फिर राउंड क्लियर होता था और फिर उनका इंतजार बढ़ता रहता था. तो हमारी वो जर्नी बहुत ब्यूटीफुल रही है और आई एम वेरी प्राउड ऑफ हर कि फाइनली शी इज़ डूइंग अ ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल थिंग फॉर ऑल ऑफ अस. अभी इसका पूरा फ़ायदा उठाया जाएगा, दोस्त का प्लेटफॉर्म है तो. आई नो एंड आई विश हर बेस्ट कि बहुत बहुत गाने भी आपके बहुत पॉपुलर हो और सोल ट्यून्स पे बहुत अच्छे अच्छे आर्टिस्ट आए, अपना अच्छा अच्छा गाना रिलीज़ करे. एंड माई बेस्ट इज लविंग विशेज़ टू हर. थैंक यू. बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, धृति जी बहुत टैलेंटेड आर्टिस्ट हैं और उनके साथ काम करना विल बी अ वेरी नाइस एक्सपीरियंस एंड बहुत मज़ा आएगा काम करने में. हमने बहुत टाइम से सोच रखा था साथ करेंगे. अभी मेरे एक सीरियल की शूटिंग जस्ट चल ही रही थी, अभी ख़त्म हुई है, तो हमने सोचा था जैसे ही ख़त्म होगी फिर सब लॉन्च करेंगे और म्यूज़िक वीडियो करेंगे साथ में. जो फीमेल लीड में भी हैं वो आज थोड़ी बिजी हैं, आज आ नहीं पाई, बट उन्होंने भी बहुत अच्छा काम किया है, बहुत अच्छा था सब कुछ एंड अमेजिंग एक्सपीरियंस वर्किंग विद धृति जी. ये जो सॉन्ग हम अभी कर रहे हैं वो रोमांटिक सॉन्ग में आएगा, रोमांटिक कैटेगरी में आएगा एंड बहुत सारे अभी आएंगे काफ़ी डिफरेंट कैटेगरीज के. अभी गोवा में शूटिंग होगी इसकी. मेरा अभी एक सीरियल का शूट चल रहा था, द ग्रेट मॉन्क स्वामी विवेकानंद सीरियल बना रहे हैं हम, जो कि अभी डीडी नेशनल पे होगा और अभी बात चल रही है कि कौन से ओटीटी पे होगा. और एक मूवी आने वाली है उसके लिए भी प्रिपरेशन कर रहे हैं, लखनऊ टू लाहौर नाम की एक मूवी, अभी उस पर काम चल रहा है. अभी सब अभी उसकी प्लानिंग चल रही है सब कुछ, बट मेन अभी सीरियल चल रहा था, अब म्यूज़िक वीडियो चल रही है. प्लीज़ देखिए, ये म्यूज़िक वीडियो बहुत अच्छी होने वाली है, बहुत डिफरेंट होएगी एंड डू शेयर सब्सक्राइब डू शेयर योर लव. Yeah, I think it's a very good initiative for the independent singers, musicians, and I feel independent life soul tune, you know, it's going to be a crazy stuff in the future years. And what I believe basically is Indian music is booming like day by day. There are a lot of new labels are coming and, you know, it's a exposure. And it's a best part is ki they are giving the chance to new people, new generations and solo artists. So it's a best thing. By the way, she's also a DJ, so you know, she knows better the beats, the music and everything. Yeah. So
the one who knows like how you can groove on the beats is, I think, a great initiative. So. Like means hit karte hain what? How many songs are getting viral, you want to say? No, so basically, I'll tell you one thing. Yeah. So our Indian music is like a worldwide boom thing. So my understanding of music is this: whenever we make a film, any sort of film, so it's like a musical hit. Matlab, it has to be a musical taste. See, like in abroad, people are like very much technologically, like they have set the standard. But when it comes to music, so yeah, pretty good. India is like growing like anything. So music is everywhere, yeah. Music is an emotion. Music is like soul tune. Music is like soul tune. Why not? Yeah. So I think I wish them a very good luck. So yeah. It's nice. It's a good initiative. Thank you so much. Thanks. Thank you, everyone. Thanks. Thank you. Actually, first congratulations, and I wish all the very best for all the members. This looks amazing. Yeah, actually this is a very nice concept for, you know, upcoming artists where, you know, they, so many of them are coming every day, but they really don't know where is the right place to go or how to get, you know, to what they want to reach. And this is a very good platform for that. And I really wish that this grows a lot, and all the best to them. Thank you. Soul Tunes music label, I'm very excited that such an idea has come up. And the whole purpose is, I mean, Dhriti Saharan, I'm here to support her. And the whole idea is actually to give platform to new musicians, artists, so that, you know, they can focus on art, and the business side of things can be taken by these people, can be taken care of by these people. So I'm happy that something like this is happening, and it's going to encourage a lot of upcoming musicians, a lot of upcoming artists. So I'm happy to be here, and I'm happy to support Dhriti Saharan. बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था. आई मीन प्राइमरीली तो मैं एक होस्ट ही हूँ, ये तो मेरा काम ही है. एंड दृति इज अ डियर फ्रेंड, सो आई केम हियर टू सपोर्ट हर एंड टू होस्ट हर इवेंट. सो आई एम हैप्पी टू बी हियर. बहुत अच्छा लगा होस्ट करके, बहुत अच्छी ऑडियंस है. आप लोग भी, प्रेस वालों ने बहुत अच्छे से कोऑपरेट किया और काफ़ी अच्छे से हमको हेल्प